हेलो अंकुशदा। हेलो सुमित। हाय। हेलो हेलो। आप हिंदी में बात करेंगे तो हाँ उन्हीं हिंदी से कथा बोलें अपनारा, क्यों क्योंकि कमेंटे उल्टा पाल्टा लिखबें ना। उन्हीं मुंबई तो थकें, उन्हीं गुजराती। तो सर आप कहाँ जा रहे थे, आपको याद नहीं है? मैं हूं ना का फेमस डायलॉग। सर आप अच्छा कहाँ जा रहे थे? आप घर जा रहे थे। वाह, बोमन ईरानी। बोमन जी से। तो अपने थोड़ा करियर के बारे में पहले बताइए मेरे को, ये आपने स्टार्ट कहाँ से किया और फिर मतलब राइटिंग में कैसे आए फ्रॉम कोरियोग्राफी? अच्छा, शुरुआत हुई एज अ प्रोफेशनल डांसर, और फराह की टीम में काम करने का मौका मिला। तो फराह खान के साथ लगभग 60 to 70 सॉन्ग्स मैंने किए। देन हाँ, फराह के साथ मैंने 60 to 70 सॉन्ग्स किए। देन उसके बाद मुझे असिस्टेंट कोरियोग्राफी करने का मौका मिला। तो प्रियन सर की काफ़ी सारी फिल्म्स में, मैंने प्रियदर्शन की काफ़ी सारी फिल्म्स में असिस्टेंट कोरियोग्राफर का एक्सपीरियंस गेन किया। उसके बाद ऐसा लगा कि हमेशा ऐसा फील होता था कि हम लोग 3 मिनट 2 मिनट कंट्रीब्यूट कर रहे हैं एक 2 घंटे की फिल्म में। एंड मुझे मौका मिला कि मैं टेबल नंबर 21 का शूट करने के लिए फीजी गया था। तो मेरे रूम पार्टनर एक राइटर थे, सो जब उनके साथ एवरी डे हम लोग बात करते थे तो मुझे भी ऐसा लगा कि आई शुड कंट्रीब्यूट मोर। मतलब अगर कोशिश, मतलब मैं कोशिश करूं, तो मुझे ऐसा लगा कि मैं भी 2 मिनट के गाने के अलावा 2 घंटे का कंटेंट शायद दे पाऊं और पसंद आए सब लोग को। तो दैट ड्राइव्ड मी टुवर्ड्स राइटिंग। तो मैंने बहुत ही एक सीनियर राइटर थे, उनको मैंने ज्वाइन किया एंड आई स्टार्टेड गेनिंग एक्सपीरियंस फ्रॉम हिम। एंड देन लिखते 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 यहाँ तक की जर्नी हुई। आप लोगों की मुलाकात कैसे हुई? उनको तुम्हारे साथ की भावे आला बोलो। তুইও তো জানবি ও পাখি রাইটার, হ্যাঁ হ্যাঁ যেটা শুভশ্রী আর আমি করেছি একটা হরর ফিল্ম, যেটা ইয়েট টু রিলিজ। তো অ্যাকচুয়ালি ওর গল্প যখন শুনিয়েছিল তখনই ওর পোটেনশিয়ালটা বোঝা গেছিলো অ্যাজ এ রাইটার। তো না, আমি দেখাটা হলো কি, দেখাটা হয়েছিল আই থিঙ্ক বাবাকে থ্রু আতা, না হ্যাঁ বাবা যাদব আমাদের সাথে মিট করিয়েছিল, যেহেতু ও রাইটার ছিল বলে তো সেখান থেকে দেখা হয়েছিল। বাট পাখি হলো, সব হলো, বাট এই জার্নিটা খুব ইন্টারেস্টিং। ও অ্যাকচুয়ালি একদিন আমাকে সুমিত ফোন করে একটা অন্য গল্প নিয়ে, একটা ও আমাকে একদিন ফোন করে বলছে যে অঙ্কুশ ম্যাং এক পিকচার করার চাহতা হুম, বহুত হি কম বজেট কাজ হ্যাঁ, তুম মুঝে থোড়া সাজেস্ট কর সকতে হো কি, মানে কলকাতায়, আমি বাংলাই বলছি আমাদের অডিয়েন্সের জন্য, ও যে আমাদের কলকাতায় কে আছে সেরকম তোমাদের, যেখানে আমি একটু কাস্টিংটা আমি একটু হেল্প করে যদি যাও কে করতে পারে, আমার খুব বেশি বাজেট নেই। তো আমি বললাম যে স্টোরি কি আমাকে বল, তখন ও বলছে যে একটা স্টোরি, একটা 1-2 লাইনার্স শোনালো। তো আমার খুব ভালো লেগেছিল স্টোরিটা, তো আমি বলেছিলাম যে আমি যদি করি কোনো প্রবলেম আছে? ও তখন বলছে পরঙ্কুশ বাজেট বহুত কম হয়। বললাম কই বাত নেই, আমি দেখে নিচ্ছি কি হয়, আমাদের কি স্যাটেলাইট থাকে সেখান থেকে কি থাকে কতটা, সেখান থেকে একবার কথা বলে নিয়ে বাজেটটা যদি আমরা এক্সটেন্ড করতে পারি, লেটস সি কি করা যায়। তো সেইখান থেকে না আমাদের ওই জার্নিটা স্টার্ট হয়, লাইক আর ওটা ডিরেক্ট করতে চেয়েছিল, মানে ওর লেখা প্লাস ও ডিরেক্টও করতে চেয়েছিল, বাট ওই গল্পটা সামহাও এখনো অব্দি হয়নি আমাদের। কিন্তু ওই গল্পটা না অনেকটা এগোনো হয়েছিল, যেটা পজিটিভ জিনিস, ওই গল্পটা এগোনোর মাধ্যমে ওর সাথে আমার বন্ডিংটা খুব স্ট্রং হয়ে যায়, রিলেশনটা খুব স্ট্রং হয়ে যায়, এবং আমরা একে অপরকে চিনতে পারি। আমি ওকে অ্যাজ আ মেকার বা অ্যাজ আ ডিরেক্টারও মাইন্ডসেট কীরকম, ও চিনলো আমি কীরকম। তো সেখান থেকে না আমাদের ওইটা রয়ে গেল, সিনেমাটা হয়নি, ওইটা রয়ে গেছিলো। তারপর বেশ কয়েক মাস বা আমার মনে হয় 1-2 বছরও কেটে যায় এরকম সিচুয়েশন। তারপর কোথাও না কোথাও আবার মানে মির্জা নিয়ে যখন ইনিশিয়াল কথা হচ্ছিল, তখন কে লিখবে না লিখবে, তখন কোথাও না কোথাও ওর কথা মাথায় স্ট্রাইক আসা হয় এবং তারপর ওকে গল্পটার একটা স্ক্র্যাচ লিখতে দেওয়া হয়, বাট তখন ও ডিরেক্ট করার কথা ছিল না। তো তারপর তো প্রচুর ঘটনা, যেটা কিছু তোরাও জানিস, এই জানি হ্যাঁ এই ওই হলো হলো, ফাইনালি যখন আমি নিজে কন্ট্রোল নিলাম তখন আমার ফার্স্ট প্রায়োরিটি ছিল যে যে মানুষটা একটা গল্প পুরো স্ক্র্যাচ থেকে লিখছে, তার ডিরেক্টর হওয়ারও ইচ্ছা, সে চেষ্টা করছে, তো হোয়াই নট হি, ও কেন ডিরেক্ট করবে না মির্জা যদি হয়েই থাকে। সেখান থেকে আমাদের মির্জা নিয়ে জার্নি স্টার্ট হয় আর কি আমাদের দুজনে। তো ইস মতলব গ্যাংস্টার ফিল্মে তো কাফি বন রই হ্যায়, সাউথ মে ভি বন রই হ্যায়, বলিউড মে ভি বন রই হ্যায়, তো ইসকা মতলব এক্স ফ্যাক্টর ক্যা হোগা আগার আপকো কেহনে কে লিয়ে কাহো তো? देखो, एक्स फैक्टर बेसिकली क्या होता है कि गैंगस्टर एक जॉनर है जो कि
काफ़ी एक्सप्लोर किया गया है पहले भी और आगे भी होता रहेगा। एक्स फैक्टर ये है कि कैरेक्टर का जर्नी, ये फिल्म की जो कैरेक्टर की जर्नी है वो बहुत एंटरटेनिंग है और डिफरेंट है। ठीक है, हम लोग ने कोशिश की है कि जो व्यूअर्स है जो कि थिएटर में आएंगे देखने के लिए वो लोग एंटरटेन हो, उनको एक विजुअल मिले और एलैबोरेटेड विजुअल मिले, ऐसा ना लगे कि हो सकता है एक छोटे से कंपाउंड में भी शूट हो सकता है और वही चीज़ आपके एक बड़े स्पेक्टेकुलर विजुअल में भी कन्वर्ट होके अपन कर सकते हैं। तो हम लोग ने यही कोशिश की है कि एंटरटेनमेंट को नज़र में रखते हुए कि वो लोग एंटरटेन हो और गैंगस्टर जॉनरे है लेकिन गैंगस्टर फिल्म नहीं है, बहुत ही इमोशनल कंटेंट है और जितने भी कैरेक्टर्स है बहुत है, 50-60 कैरेक्टर्स है फिल्म में, तो मेरे ख्याल से ऑडियंस जो है वो हर एक कैरेक्टर के साथ एक कनेक्ट फील करेगी और हर एक कैरेक्टर अपने आसपास के कैरेक्टर्स है, लोगों ने देखे होंगे और वही सेलिब्रेट करने के लिए उनको मौका मिलेगा कि अरे ऐसा होता है, इट्स अ बिलीवेबल थिंग। अच्छा, आप गुजरात से, गुजराती प्लेस बड़े बढ़िया बढ़िया गुजराती प्लेस, आपको ऐसा नहीं लगा कि मैं कुछ प्ले अडेप्ट कर लूँ? जैसे विपुल शाह ने किया था आंखें, वो तो मतलब एक गुजराती प्ले था, वो बहुत बढ़िया फिल्म बना था तब, तो ऐसा कोई इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट ऐसा नहीं लगा कि नहीं मैं ऐसा नहीं कहता हूँ कि कॉन्टेंट पर भी खेलूँ, मतलब कमर्शियल बनाओ लेकिन उसमें स्ट्रॉन्ग मतलब स्टोरी लाइन हो ऐसा कुछ? सो जो ऑलरेडी मतलब बन चुका है और वो मतलब टेस्टेड भी, जैसे OMG भी गुजराती प्ले थी। करेक्ट। तो बेसिकली मैंने सोचा था कि मैं डेब्यू रीमेक से नहीं ओरिजिनल से करूँगा, ठीक है, तो और मुझे सपोर्ट भी मिला, अंकुश को भी पसंद आया, ठीक है, जो जिस हिसाब से मैंने बताया था कि वी विल प्रेजेंट मिर्ज़ा लाइक दिस, तो वो था। और दूसरा चीज़ क्या है कि अभी OTT और ये सब आने की वजह से, जैसे अभी शैतान फिल्म है वो भी एक गुजराती फिल्म का वश का, ठीक है, तो वश का अभी तक OTT रिलीज़ कुछ भी नहीं हुआ है, ठीक है, तो इसीलिए। लेकिन अभी OTT इतना है दैट इफ़ यू बिलीव इन योरसेल्फ और आप ही क्रिएट कर सकते हो कि फिर लोग आपसे लेकर जाए, तो फिर किसी और से लेकर बनाना क्यों, मतलब मेरा मानना ये है। सो आई थॉट दैट लेट्स क्रिएट समथिंग विच वी कैन क्लेम इट इज़ आवर्स, अपना है, उसका गुड हो बैड हो, उसका नेगेटिव हो पॉजिटिव हो, वी टेक द रिस्पॉन्सिबिलिटी, इट इज़ आर क्रिएशन, सो दैट्स व्हाई आई वांटेड टू डू समथिंग ओरिजिनल। अंकुश सर, तुम दुजन की जीज को थी, व्हाई इट इज कॉल्ड मिर्ज़ा पार्ट वन जोकर, जोकर क्या कथाटा उठे आस? আমার মনে হয় তোর একটা টিজারেই ডায়লগের মধ্যে আছে যে কেন, বিকজ যারা মানে কার্ড গেম খেলে তারা জানে যে জোকারের পার্টটা কী থাকে, বেসিক্যালি অ্যাকচুয়ালি ওর জন্য কোনো নিয়ম থাকে না, সে যা খুশি প্লে করতে পারে এবং আলটিমেট সিচুয়েশনে জোকার দিয়েই আমরা কিন্তু বাজিটা মারার চেষ্টা করি, তো তাই জন্যই জোকার, তো বিকজ জোকারের ক্যারেক্টারিস্টিক্স মির্জার মধ্যে আর কি প্রচুরভাবে আছে, বাকিটা তো এখন বলতে পারছি না কিন্তু ওই কারণেই আর কি। অ্যাকশন যে এক্সিকিউশন অঙ্কুশ দানে বতায়া কি উনোনে কেসে কিয়া হ্যায় বহুত উনকো চোটে ভি লাগি হ্যায়, আপকা কিয়া ভিজুয়ালাইজেশন থা কি অ্যাকশন মতলব কেসে হোগা, মতলব বহুত টাইপ কা অ্যাকশন হ্যায় এক বলিউড মে, আপ বলিউড মে কাম কিয়া ওয়াহাঁ পে রিয়েলিস্টিক এক কিসম কা অ্যাকশন হোনে লাগা হ্যায় জো বহুত হি স্টাইলাইজড জেসে ওয়ার পিকচার মে থি, অর এক হোতা হ্যায় বহুত জো সাউথ মে হোতা হ্যায় বহুত মাসি কিসম কা হোতা হ্যায়, তো ইসমে আপ কোন সা অ্যাপ্রোচ মে গয়ে হ্যায়? सो बेसिकली इसमें दोनों ही किया है हम लोग ने, तो कैसा किया है जैसे फॉर एग्जांपल मिर्ज़ा एक सेलिब्रेटेड कैरेक्टर है फिल्म का, ठीक है, सो एक आम ऑडियंस को मतलब हम लाइक फॉर एग्जांपल हम चाहते हैं कि कोई हमारे लिए खड़ा हो पर हम खड़े नहीं होना चाहते कभी भी, ये एक माइंड सेट होता है, ठीक है, और जो हमारे लिए खड़ा होता है हमेशा हम लोग को उसमें एक सेलिब्रेटेड कैरेक्टर सुपर पावर्स दिखते हैं, ठीक है, सो इसमें दोनों तरह का हम लोग ने पहले से जो प्री विजुअलाइजर टीम के साथ हम लोग बैठे थे और हम लोग ने विजुअलाइज किया था, तो यही किया था कि इसमें काफ़ी सारे कैरेक्टर्स हैं जिनकी एक्शन सिक्वेंसेस है लेकिन मिर्ज़ा का जो एक्शन सीक्वेंसेस है वो थोड़े सेलिब्रेटेड है और बाकी जिनका एक्शन सीक्वेंसेस है वो रियलिस्टिक है। अच्छा, सो वी हैव टेकन बोथ द थिंग्स। एक कथा बोलो जे मैंने এই যে পুরো যে যেহেতু এটাতে অনেক রকম প্রবলেমস এসছে প্রথমে অ্যানাউন্স হওয়ার পরে, সেটা নিয়ে আমরা অন্য একটা ইন্টারভিউতে আলোচনা করেছি, তো এই যে এতদিন ধরে টিমটাকে হোল্ড করে রাখা ডেফিনেটলি এটা মানে বাংলা সিনেমার পক্ষে এটা পসিবল নয়, মানে যে ডিরেক্টরকে একটা ডিরেক্টর একটা প্রজেক্টেই আটকে আছে এতদিন ধরে, সেইটা মানে কীভাবে হলো মানে সেই ব্যাপারটা?
আমিও জানি না কিভাবে, আমি সত্যি কথা বলছি আমি জানি না কিভাবে হলো। মানে এতে আমি একটাই বলবো যে পৃথিবীতে এখনো ভালো মানুষ আছে, আমি এটুকুই বলতে পারি। আমি যেভাবে সাপোর্ট পেয়েছি, ইন্ডাস্ট্রির সাপোর্ট, এদের সাপোর্ট, আমার টিমের সাপোর্ট, সত্যি পৃথিবীতে আমরা প্রচুর নেগেটিভিটি আমরা জানি আছে সব কিছু, সেটা নিয়ে আলোচনা বেশি হয়, কিন্তু পজিটিভ এনার্জি এবং ভালো মানুষ সত্যি পৃথিবীতে আজও আছে। কেউ আমাকে কোনো দিন এই যে এতদিন এক্সট্রা কাজ করার জন্য এক্সট্রা টাকা ক্লেম করা বা কিছু কেউ করেনি, এবং তারা সবাই আমাদের টেকনিশিয়ান বন্ধুরা। তাদের শুধু একটাই জিনিস কোথাও না কোথাও দেখেছে, তারা তাদের তারাই আমাকে বলেছে যে অঙ্কুশ আমরা এই কারণে করেছি, ইটস নট বিকজ অফ ইউ, বিকজ অফ ইউর ভিশন এবং বিকজ অফ ইউর অনেস্টি টুয়ার্ডস মেকিং আ ফিল্ম। তুমি যেদিন আমার মনে হবে যে তোমার মধ্যেই ওই প্যাশনটা বা ওই জেদটা নেই একটা পার্টিকুলার ফিল্ম বানানোর জন্য, সেটা আমরা ভাইব পাচ্ছি, তুমি অঙ্কুশ বলে এতদিন ধরে কাজ করছো, আমি তোমাকে ভালোবাসি বলে তোমার পাশে দাঁড়াবো, সেটা কিন্তু হবে না। আজকে তুমি নিজেকে সিরিয়াসলি নিয়েছো, তোমার এই ফিল্মটাকে সিরিয়াসলি নিয়েছো, তাই আমরাও তোমাকে সিরিয়াসলি নিয়েছি। তো সেই কারণে যে সাপোর্টটা পেয়েছি, এবং তারাও জানে যে একটা কমার্শিয়াল সিনেমা যদি ওয়ার্ক করে আজ এটা ইন্ডাস্ট্রির কত লাভ হতে পারে, কতটা লাভ হতে পারে, এবং আমরা আজও অবধি 4-5 কোটি ম্যাক্সিমাম 6-10 কোটি টাকা, 10 কোটি টাকা তো মানে 4-5 বছরে একটা হয়ে গেল আর কি, ওরকম আর কি, সেটাও নয়, কিন্তু 3-4 আটকেই আমরা কত খুশি, যেটা আমাদের এই 3-4 কোটি টাকা 1 week কালেকশন ছিল, এক সপ্তাহের কালেকশন হতো, আজকে লাইফ টাইমেও খুশি হয়ে যাচ্ছি সেটা আমরা। তো আর যেখানে আজকে অন্যান্য ইন্ডাস্ট্রি যারা একটা সময় আমাদের থেকে অনেক কম ছিল, তারা আজকে 200-300 চলে গেছে। সো কেন সেটা, তো কোথাও না কোথাও গিয়ে যেটা বললাম যে আমরা একবার ওই হয় না যে যতটুকু চাঁদো ততটুকুই পা ছড়াও, ওই কনসেপ্টটা আমাদের চলবে না, আমাদেরকে পা ছড়াতে হবে, বাস মানে কিছু করার নেই, আমাদের অল আউট যেতেই হবে, চাদরের সাইজ যাই হোক না কেন আমাদের অল আউট যেতেই হবে। এবং তা নাহলে আমরা বুঝবো কী করে যে আলটিমেট বক্স অফিস কত আছে, যেমন লাস্ট টাইম পুজোতে না কোন সময় আমাদের টোটাল কত 18 crore না কত যেন টোটাল বক্স অফিস হয়েছিল যতগুলো সিনেমা বেরিয়েছিল, তুই বলতে পারবি আই থিঙ্ক, তোরা এটা তুই বিয়ে করিস বলে, এটা অলমোস্ট অ্যারাউন্ড 18-19 crore মতো হয়তো টোটাল বক্স অফিস হয়েছিল সব মিলিয়ে। তাহলে সেটা একটা ছবি কেন কামাতে পারবে না, যদি সে সিঙ্গেল আসে সে কেন কামাতে পারবে না, সিঙ্গেল এসেও তো সেই টাকাটা আমরা দেখতে পাচ্ছি না। সো কোথাও না কোথাও গিয়ে এই ধরনের ছবিতে স্পেশালি কোথায় আমরা ল্যাক করছি কি না করছি, সেটা 1.5 বছর ধরে ওয়ার্ক করা, ঠিক আছে, তো সেই সব নিয়ে আমাদের এই টিমকে আটকে করা, আমি যদি সব টিম যদি স্ক্যাটার্ড হয়ে যেত না, তাহলে এই যে একটা প্রপার আমাদের এত বড় চ্যালেঞ্জ, কী করে এত বড় একটা ছবি প্রপার বাজেটে আমরা এক্সিকিউট করবো, তার জন্য পুরো টিমকে একসাথে হওয়া খুব দরকার, স্ক্যাটার্ড হয়ে গেলে হবে না, সবার ব্রেন 1.5 বছর ধরে একটাই কাজে লেগে থাকা খুব দরকার। তো সেই কারণে সেই সাপোর্টটা মারাত্মকভাবে পেয়েছি, আর সেই জন্যই হয়তো এটা পসিবল হয়ে উঠেছে। আজকে দেখ আমি তোকে অনেস্টলি খুব মানে আমি গর্ব করে বলছি না, ইয়ে করে বলছি না, কারণ এটাতে তো আমার কোনো ক্রেডিট নেই, আমি ফুল ক্রেডিট টিমকেই দিচ্ছি, কারণ আমার আমি অ্যাক্টিং করেছি, আর যখন যখন যা যা টাকা লেগেছে আমাকে বলেছে অঙ্কুশ এই অ্যামাউন্টটা দিতে হবে বিকজ এবার প্রোডাকশন, আমি দিয়ে দিয়েছি, আর আমি মন দিয়েছি অ্যাক্টিংয়ে, বাকি পুরোটা ওরা সামলেছে। সো আমি এইটুকু বলতে পারি যে এই ফিল্মটা মির্জা আর এই জায়গায় নেই যে বাংলার তুলনায় খুব ভালো হয়েছে, এটা অনেক বড় বড় রিজনাল ইন্ডাস্ট্রিকে মাত দিয়েছে, অ্যাজ এক্সিকিউশন ওয়াইজ, অ্যাজ মেকিং ওয়াইজ। ফিল্ম কেমন লাগবে অডিয়েন্সের কী না কি সেটা পুরোপুরি অডিয়েন্সের ব্যাপার, কিন্তু আমি অনেক সাউথ ইন্ডিয়ান ছবি, অনেক বড় বড় বাজেটের সাউথ ইন্ডিয়ান ছবির এক্সাম্পল নিয়ে বলবো, তাদেরকেও ছাপিয়ে দিয়েছে ইন টার্মস অফ মেকিং অ্যান্ড এক্সিকিউশন। আর এটা আমি এই কারণে বড় মন করে গর্ব করে বলতে পারি, কারণ এইটা আমি আমার জন্য বলছি না, এটা বেসিক্যালি আমি বলছি আমার পুরো টিমের জন্য, দে হ্যাভ অ্যাচিভড ইট, আই অ্যাম নট, দে হ্যাভ অ্যাচিভড, আমাদের টেকনিশিয়ান, আমাদের মেকার্স, সুমিত, আমাদের ডিওপি, প্রত্যেকে দে হ্যাভ অ্যাচিভড ইট। তাই জন্যে আজ তাদের হয় আমি গর্ব করে বলতে পারি ইয়েস এটা ওরা করেছে, এটা করেছে। আমি যদি সালার, KGF এগুলো বাদ দিই, তার চোখে অনেক 40-50% সাউথ ইন্ডিয়ান ছবি এমন আছে যাদের অ্যাট পার অর ছাপিয়ে গেছে মির্জা এক্সিকিউশনের দিক দিয়ে, মেকিংয়ের দিক দিয়ে। আচ্ছা এক বাত বতাইয়ে কি ইয়ে যো কমার্শিয়াল ফিল্মে হোতে হ্যায় হম জেনারেলি দেখতে কি উসমে যো হিরো কা ক্যারেক্টার হোতা হ্যায় বহুত ইউনি ডাইমেনশনাল হোতা হ্যায়, মতলব কুছ পার্টিকুলার ট্রেটস হোতে হ্যায় লেকিন উসমে কমপ্লেক্স वो नहीं होता है। लेकिन एनिमल आई संदीप रेड्डी भांगा की उसमें उन्होंने दिखाया कि नहीं एक कमर्शियल फिल्म भी बन सकती है जिसमें कैरेक्टर बहुत कॉम्प्लेक्स हो सकता है, कबीर सिंह में भी वैसा ही था। तो और जो विलेन का कैरेक्टर है, कभी कभी हम लोग होता है कि हीरो में मतलब हीरोइज्म दिखाने के चक्कर में विलेन बहुत वीक हो जाता है, तो ये दो चीज़ों में आप लोग मतलब कैसे इसको इंश्योर कर रहे कि विलेन भी स्ट्रांग हो, कि हीरो को चैलेंज मिले, क्योंकि मतलब कॉन्फ्लिक्ट पॉइंट कैसे होगा, और दूसरा कि इस कैरेक्टर को कि मैं
वो स्ट्रेट मतलब वो टिपिकल हीरो नहीं बनाऊंगा, मतलब उसमें भी कुछ कॉम्प्लेक्स ट्रेट्स लाऊंगा। करेक्ट। सो ये तो एक बेसिक फॉर्मूला है भी, जैसे अगर आपको रावण की हिस्ट्री पता होगी तभी आपको पता चलेगा कि राम कितने शक्तिशाली थे, बिकॉज रावण खुद बहुत शक्तिशाली था। ठीक है, एनिमल में भी वही था। ठीक है, बेसिकली क्या होता है, हीरो जो होता है, प्रोटैगनिस्ट जो होता है फिल्म में, ऐसी कमर्शियल फिल्म में, ठीक है, उसके ऑपोजिट जो होता है वो होता हीरो के लेवल का ही, लेकिन ही इज़ ड्रिवन बाय डार्क फोर्सेस। ठीक है, अब एनी सुपर हीरो फिल्म ले लो तो आप किसी भी विलन को ये नहीं बोल सकते कि ताकत में कम है पॉजिटिव से। ठीक है, लेकिन बिकॉज ही इज सपोर्टिंग ईविल उसका अंत है। क्यों? क्योंकि जैसे कर्ण था, अर्जुन था, एक बहुत अच्छा इंसिडेंट है, कर्ण कृष्ण को बोलते हैं कि एक मौका देना फेयर लड़ाई का। ठीक है, तो मान लो बॉक्सिंग रिंग है और कर्ण है, अर्जुन है बॉक्सिंग रिंग में और रेफरी कृष्ण भगवान है। ठीक है, दिया लड़, कर्ण उस दिन भी हार गया। क्यों? उसका एम था सिर्फ अर्जुन को हराना, और अर्जुन का एम क्या था? सत्य। तो जो बिगर गोल है हमेशा सपोर्ट उसको मिलता है। ठीक है, इसका गोल ही छोटा था। मान लो उस दिन कर्ण जीत भी जाता तो उसका जर्नी एंड हो जाता, क्योंकि वो तो सिर्फ अर्जुन को ही लेकर घूम रहा है दिमाग में। लेकिन लार्जर पर्सपेक्टिव किसका है? अर्जुन का। इट वॉज फॉर ऑल फाइव ब्रदर्स, फॉर द नेशन, टूवर्ड्स हिज मदर। ठीक है, सो हीरो जो है ये यही डायमेंशंस के और यही परसेप्शन से जाता है, और जो विलन होता है वो इक्वली पावरफुल होता है, लेकिन उसका जो विजन होता है वो नैरो विजन होता है, जो सेल्फ के लिए होता है, और हीरो का होता है वो यूनिवर्सल होता है, लोगों के लिए होता है। तो जब लोगों की दुआएं जुड़ती है, लोगों की ताकत जुड़ती है, जैसे भारत बंद बोलते हैं, मुंबई बंद बोलते हैं बाला साहब ठाकरे, तो मुंबई बंद हो जाता है। क्यों? वो क्योंकि हम जुड़े हुए थे बाला साहब ठाकरे के साथ। तो वैसे ही लोगों का पावर, लोगों की ताकत, लोगों की दुआएँ भी जीत जुड़ती है एक हीरो के साथ। तो हीरो अपने आप देन वो अबाव चले जाता है विलन से। होते दोनों भी सेम, इक्वल पावर होता है दोनों में, लेकिन इसके साथ दूसरी शक्तियां भी काम करती है, विलन के साथ वो शक्तियां नहीं होती। तो वो आपने मतलब वही दर्शाया हम लोग ने, दैट ऑल द कैरेक्टर्स आर वेरी डायमेंशनल, वेरी बहुत ही एक्स्ट्रावेगेंट कैरेक्टर्स है। सब लोग ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया, सबका अपना अपना ट्रेट्स है, सबकी अपनी अपनी मैनरिज्म है, लेकिन अबाव ऑल कैसे एक बंदा राइज होता है, बिकॉज उसके इंटेंट और उसका वर्क जो उसको करना है, जो उसका एम है और उसका इंटेंट है, वो इतना क्लियर है और प्योर है कि अपने आप सब कुछ जुड़ जाता है उसके साथ। उनको तो तुम्हें जिन जिज्ञेस करो, एक्शन एक्टर कथा बोलती ऋषि कौशिक रोज तुम्हारे एक छवि दे ক্রান্তি ছবি হয়েছিল জিতদার, সেখানে হি প্লেড দ্য ভিলেন এবং একদম টক্করের ভিলেন ছিল। বাট তারপরে মানে যে একটা হয় না পোটেন্সিয়াল, সেই পোটেন্সিয়ালটা কোনো মেন স্ট্রিম মানে সিনেমা ইউজ করতে পারেনি ঋষি কৌশিকের। হি ওয়াজ ভেরি পপুলার ইন সিরিয়ালস অ্যান্ড অল। তো সেখানে তোমাদের কী করে মনে হলো যে হ্যাঁ চলো একে ফিরিয়ে আনা যেতে পারে এতদিন পরে কমার্শিয়াল জোনের মধ্যে? এবং তোমার সাথে কি টাসেল আছে একটা, মানে যাই না দেখে? হ্যাঁ সেটা তো যাওয়া হয়, একটু একটু থাকবেই। ক্রান্তি আমার সিনেমা হলে গিয়ে দেখা, সিনেমা হলে গিয়ে ক্রান্তি দেখেছি বর্ধমানে। হ্যাঁ অবশ্যই, মানে অ্যাকচুয়ালি কি বলতো, মানে আমাদের কাস্টিং আমার এখনও মনে আছে, আমরা কত মাস ধরে সুমিত কিতনা মহিনা থেকে আমরা লোকের কাস্টিং কে উপর কাম কিয়া থা, থ্রি অ্যান্ড হাফ মান্থস অনলি কাস্টিং, বিকজ দেখবি লাক বাই চান্সে একটা ডায়লগ ছিল না যে আরে ও যশরাজ হে এক বচাও বচাও কে লিয়ে ভি অডিশন লেতা হ্যায় বলো, ওটা না বলেছিল তো, এটা অ্যাকচুয়ালি আমাদের এখানে করেছে জেনুইনলি। মানে একটা কেউ যদি এসে একটা একটা শব্দ বলে দিয়েও চলে যাচ্ছে, তারও অডিশন হয়েছে এবং 10-15, 20-25 জনের মধ্যে থেকে বাছা হয়েছে তাকে, যে ফোন করে চলে আসে এইটুকু কেউ, ওটাও হয়নি। সো কাস্টিংয়ের ওপর প্রচুর কাজ করা হয়েছে, এইগুলো তো ভাইটাল কাস্টিং। তো আমরা এমন একজনকে চেয়েছিলাম না যে এক্সপোজার খুব ব্যালেন্স থাকবে, ওরকম না যে প্রচুর এক্সপোজার ওরকম কিছু, অ্যান্ড যে স্ক্রিনে এলেই মানে মনে হবে একটা ব্যাপার থাকে না, হিরোই মনে হবে যে ইয়েস, মানে মোর দ্যান অ্যা ক্যারেক্টার, ইয়েস হি ইজ দ্য হিরো অফ দ্য ফিল্ম। তো এই জন্যে আর ঋষিদার আমি
ফ্যান অনেস্টলি বলতে, ভীষণ বড় ফ্যান। আর এটা আমি ঐন্দ্রিলাকে অনেকটা বেশি বেশি ক্রেডিট দেবো, তার কারণ ঐন্দ্রিলা যেহেতু টেলিভিশন থেকে এসছে না, ঐন্দ্রিলা সব থেকে আগে না পুরো লিস্ট করেছিল টেলিভিশন অ্যাক্টার্সদের, যে তুমি আগে এইগুলোকে দেখো যে এগুলো কারা কারা ইয়ে হতে পারে, বিকজ তাদের এক টেলিভিশন অ্যাক্টার্সদের যে টেলিভিশন থেকেই যে স্কুলিংটা থাকে, যে অ্যাক্টিং যে প্যাটার্নটা, সেটা মারাত্মক। তো সেই কারণে তো আমি তখন ঋষি কৌশিকদের নাম যখন শট করে মাথায় আসে, আমরা আর ভাবিইনি অন্য কিছু, আমরা আর ভাবিইনি, আমরা ইয়েস লেটস গো ফর ইট, মানে আবার এটা ঋষিদার কাম ব্যাক হওয়াটা দরকার ভীষণভাবে, অ্যান্ড এইভাবে হওয়াটা দরকার, এটা আমরা ভেবেছিলাম এই ওই ভালোবাসা থেকে, মানে ঋষিদার প্রতি ভালোবাসা থেকেই আমরা চেয়েছিলাম। তো তাই জন্য ঋষিদাকে আমলাম না, আর কোনো ভেবে লাভ নেই, গো ফর ইট। আর একটা এক সারপ্রাইজ রোল ভি হ্যায় মানে শোনা হ্যায়, উসকে বারে মে থোড়া সা বাতা সকতে হ্যায়, বহুত থোড়া সা বাতানা হোগা। না আমি শুধু এইটুকু বলতে চাই, মানে আমি এটা জাস্ট একটা ছোট বলতে চাই যে প্লিজ ডোন্ট মিস দ্য এন্ড, দ্যাটস ইট। এই ফিল্মে যে মানে এন্ড মিস করবে সে অনেক কিছু মিস করবে, তাই জন্যই পার্ট ওয়ান জোকার, কেন পার্ট ওয়ান জোকার সেটার কারণ। আর হ্যাঁ চমক অবশ্যই আছে, এই আছে, আর এইটুকু হিন্ট দিতে পারি যে পার্ট সব সিনেমায় একটা তো একটা টেমপ্লেট তো থাকেই, আর যাই হোক না কেন, যে এই ধরনের ছবিতে যদি যেটা ও এতদিন ধরে ভিলেন নিয়ে তুই প্রশ্নটা করলি, ওকে তো সেকেন্ড পার্টে তো হতেই হবে এমন একজনকে যে সবার এমনি আগে নজর তার দিকেই থাকবে মির্জার সাথে সাথে। সো ডোন্ট মিস দ্য এন্ড, অ্যান্ড দ্যাটস ইট। ইয়া, और थोड़ी देर पहले जब हम लोग दूसरा इंटरव्यू कर रहे थे तब हम लोग कल्चर के बारे में बात कर रहे थे कि एक डायरेक्टर वो कल्चर कैसे करेगा, क्योंकि बंगाली फिल्म है और हर रीजन का खुद का कल्चर है, तो उसको लेके आपका क्या पर्सपेक्टिव है, क्योंकि आप गुजराती है, आपने मुंबई में काम किया है। मैं गुजराती हूँ और 9 साल से मेरी एक बंगाली वाइफ से शादी हुई है, मेरी वाइफ बंगाली है, तो मैं 9 साल से मेरी बेटी बांग्ला बोलती है प्रॉपर, मेरे सास ससुर बंगाली है, सो बंगाली कल्चर भी घर पे है मेरे इन लॉज के वहाँ पे। गुजराती हूँ, मैंने हिंदी बॉलीवुड में काम किया है और साउथ में भी काम किया है, ठीक है। मेरे हिसाब से जो भी फिल्म आप सस्पेक्ट एक्स देख लीजिए, जैपनीज फिल्म है, या इंडोनेशियन जोको अनवर की फिल्म देख लीजिए, मॉडल्स एंड ऑमली, या कोई भी जो भी फिल्म आप म्यूट करके देख सकते हैं ना, उसको कल्चर की ज़रूरत नहीं। आपने म्यूट करके देख ली और आप समझ गए, क्योंकि आप वो लैंग्वेज नहीं समझते, लेकिन आप एक कैरेक्टर जर्नी समझ गए। आप अगर मुझे फॉर एग्जांपल पारिया सेलिब्रेटेड मूवी है, अच्छी चल रही है, और पर ये जो इशू है, ये इशू को कल्चर से क्या लेना देना, ये तो साउथ में भी डॉग्स के साथ यही प्रॉब्लम चल रहा है, या हो सकता है अगर बॉलीवुड मेकर भी अगर ये बनाता तो वो भी ऐसे ही बनाता, ठीक है। तो मुझे तो वो फिल्म में कोई कल्चरल एसेंस एज सच नहीं देखा, और टॉपिक ज़्यादा सेलिब्रेटेड लगा कि टॉपिक बहुत अच्छा है जिस पे फिल्म बनाई है। तो मेरे हिसाब से जैसे हम लोग बोलते हैं डायलॉग्स इज एन अननेसेसरी इविल, मतलब अगर आप कम बातों से समझा सकते हो तो वो बेटर होता है बेसिकली। तो मेरे हिसाब से कल्चर भी ऐसा ही है, अगर आप बेसिक इमोशंस पे फिल्म बनाते हो तो मुझे लगता है कि आर्ट हो गया या वह बेसिकली ड्रेस कोड हो गया, वो एक कल्चरल एसेंस ऐड करता है बेसिकली। हाँ, अगर आप एकदम रूटेड चीज़ या कुछ ऐसी टॉपिक्स पे काम कर रहे हो जो टॉपिक्स यहाँ का ही है स्पेशली, तब आप बहुत ही बाउंड हो जाते हो कि आपको उतनी रिसर्च करनी। जैसे संजय लीला बंसाली जी ने हम दिल दे चुके सनम बनाई थी जो गुजरात बेस्ड थी, रामलीला बनाई जो राजस्थान बेस्ड थी, प्रकाश झा जो है हमेशा नॉर्थ इंडियन फिल्म्स बनाते हैं जो यूपी और बिहार बेस्ड होती है, ठीक है। सो हेल्प ज़रूर करता है बेसिकली, मैं गुजराती हूँ, अगर गुजराती फिल्म करूँगा तो हेल्प बहुत करेगा मुझे बेसिकली, लेकिन एट द सेम टाइम मैं सर्व भी वही करूँगा जो गुजराती के घर में एवरी डे सर्व होता है बेसिकली, ठीक है। और अगर हम लोग ब्रेक द कोड करें और बताएं लोगों को कि एक यूनिवर्सल इमोशन होता है, एक यूनिवर्सल चीज़ होती है जिस पे हम भारत के हर लोग कनेक्ट करते हैं, वो चीज़ अगर हम ज़्यादा इम्पोर्टेंस दें तो मेरे हिसाब से आप फिल्म को, मिर्ज़ा के लिए मैं ऐसा बोल सकता हूँ कि आप म्यूट करके देख सकते हो, आपको पूरी फिल्म समझ में आएगी और अच्छी लगेगी, कोशिश तो हमने ऐसी की है। लास्ट मेरा एक सवाल है डायरेक्टर से, कहते हैं
आपने बहुत सारे डायरेक्टर के साथ काम किया, मैं उनका नाम लूंगा, आपको एक क्वालिटी बताना है जो आप जो उनसे सीखा है आपने। सबसे पहले पंकज पराशर। इंटेलिजेंट है, इज गुड, एंड आई हैव लर्नड अ लॉट फ्रॉम हिम, मतलब सीखा बहुत हूँ उनसे। लेकिन मैं ये कहना चाहूँगा जो कमर्शियल सेंस है, बींग अ कोरियोग्राफर, मैं बताता हूँ कि जितने भी कोरियोग्राफर्स फैटर्निटी है हम लोग की बॉलीवुड में, उसमें मैंने जो सबसे ज़्यादा इंस्पिरेशन ली है वो फारा से ही ली है, बिकॉज उनकी जो कमर्शियल सेंस है मेकिंग की, बिकॉज उनकी जर्नी उल्टी थी, वो डायरेक्शन में एडी थी मज़हर खान की, और उनको मौका मिला फिर कोरियोग्राफी करने का। सो फ्रॉम असिस्टेंट डायरेक्टर शी बिकेम अ कोरियोग्राफर विद पहला नशा मंसूर खान की, मंसूर खान की जी। तो उनमें जो कमर्शियल सेंस थी बेसिकली फिल्म की, जैसे आपने मैं हूं ना भी देखी होगी, तो शाहरुख, जायद खान, अमृता राव, सुष्मिता सेन, ऑल आर दिस सेलिब्रेटेड कैरेक्टर्स, बोमन ईरानी, अपने जहन में रह जाते हैं। ठीक है, टेम्पलेट सिंपल था लेकिन फिल्म बहुत अच्छी थी। सुनील शेट्टी का कैरेक्टर आज भी याद है सब लोग को, प्रोफेसर बन के आते। तो सो बेसिक मेरी इंस्पिरेशन वही है, और मैंने काफ़ी कुछ उनसे ही सीखा है, दैट कमर्शियल सेंस उनका बहुत अच्छा है। और दूसरी चीज़ है, दूसरे जो इंस्पिरेशन है वो प्रियन सर है, कि प्रियन सर से मैंने ये चीज़ सीखी है दैट ही इज़ वेरी इंट्रोवर्ट काइंड ऑफ अ पर्सन। जब भी सेट पे आते तो उनकी उनका जो सेट होता है वो हमेशा सुपरस्टार से भरा हुआ रहता है, अक्षय होता है, कतरीना होती है, जो भी, और मल्टी स्टार कास्ट होती है। ठीक है, लेकिन वो बंदा जैसे ही सेट पे आते हैं और फ्लॉलेसली शूट करते हैं टू हैंडल सच अ बिग कास्ट एंड एग्जीक्यूटेड फ्लॉलेसली, वो मैंने उनसे सीखा है दैट हिंदी इतनी अच्छी नहीं बोलते लेकिन कम बातों में बड़े एक्टर्स को समझा देते हैं। ठीक है, तो मैं उनसे वही सीखा, और यहाँ पे मुझे वो एक्चुअली इम्प्लीमेंट करने मिला, बिकॉज यहाँ पे सारे बड़े एक्टर्स थे फिल्म में। और मेरा फर्स्ट डे जो शूट था, वो स्केड्यूल वाइज फर्स्ट डे शूट था कौशिक दा के साथ, तो पहला दिन ही मेरा डेब्यू कर रहा हूँ फिल्म में और कौशिक दा के साथ शूट था, एंड ही इज़ अ डायरेक्टर हिमसेल्फ। सो लकीली ऐसा हो गया कि इतने सारे अच्छे एक्टर्स मिले हैं और इतने ब्यूटीफुल एक्टर्स मिले हैं कि अंकुश हो या ऋषिदा हो या कौशिकदा हो या छोटे छोटे कैरेक्टर्स जो एक एक सीन के हैं, वो लोग ने सेकंड टेक ही नहीं दिया है। मतलब मुझे नहीं लगता कि कोई भी सीन में सेकंड टेक एग्जिस्ट करता है। दे वर सो फ्लॉलेस एंड आई वाज लकी टू हैव देम ऑल ऑन द फिल्म। और प्रियन सर के साथ आपने काम किया है, उनके तो फोटे कॉमेडी है, कभी सोचा है कॉमेडी का कुछ करेंगे? हाँ हाँ हाँ, ज़रूर। मतलब इसमें भी है ह्यूमर है फिल्म में, और उनका बेस्ट पार्ट है कि वो सिचुएशनल कॉमेडी करते हैं, व्हाट्सएप जोक्स वाली नहीं होती उनकी, जो फिर ट्रेंड चला था जो, लेकिन उनकी जो थी वो बहुत नेचुरल थी। वो कैरेक्टर्स ऐसे डेवलप करते कि वो उनकी धोती गिर भी जाती तो हम हंसने लगते हैं। इट इज़ नॉट क्रिएटेड, इट इज़ इट हैपेंस विद देम। सो या इच्छा है मेरी भी कि मैं भी करूँ ऐसा कुछ। उनको लास्ट दर्शकदेव जन्म एक रिलीज कर मिर्जा ईद है बाबा रेको डिफिकल्ट पार्ट बट হ্যাঁ, এই আমার প্রথম ছবি অ্যাজ আ প্রডিউসার, এর জন্য তো স্পেশাল অনুরোধ থাকবেই তোমাদের সকলের কাছ থেকে। এতদিন অনেক ভালোবাসা পেয়েছি, আশীর্বাদ পেয়েছি, চেষ্টা করব মির্জার জন্যও আমি চাইব তোমরা সেরকমই ভালোবাসা আশীর্বাদ দাও। ঈদে রিলিজ করছে মির্জা, অ্যান্ড জাস্ট যাও ফ্যামিলি নিয়ে যাও, এনজয় করো, সিটি মারো, হাততালি মারো, এবং যদি সত্যি ভালো লাগে তাহলে আশেপাশে সবাইকে বলো মির্জা দেখতে যেতে। मैं भी ऑडियंस को यही बोलूँगा कि बहुत मेहनत करके फिल्म बनाई है और मैं आप लोगों का दामाद हूँ तो जमोई सृष्टि आने से पहले मुझे गिफ्ट दीजिए, फिल्म देखिए, और मैं चाहता हूँ कि कमर्शियल फिल्म फिर से रिवाइव हो, बिकॉज़ यही एक ऐसी जॉनर है जिससे एम्प्लॉयमेंट जो है वो हेल्प करता है लोगों को। जैसे हमारी फिल्म में लाइक आई थिंक 600 टू 700 पीपल हैव वर्क्ड इन द फिल्म। ओके, एवरी डे 200 का यूनिट होता था, देन वी हैव शॉर्ट फ्यू सीन्स वेयर देर आर 500 800 पीपल प्लस अपना प्रोडक्शन टीम, देन पोस्ट प्रोडक्शन
four editors are editing, somebody is editing fight sequence, somebody is editing songs, yeah, talkie ho raha hai. So ऐसी फिल्म में ही एक पॉसिबिलिटी होती है जहाँ पे चार एडिटर, दो सीसी करने वाले, 800 लोग काम कर पाते हैं और ये एम्प्लॉयमेंट देता है बेसिकली. सो अगर लोग पसंद करते हैं तो ऐसी फिल्में और बनेगी तो वी विल हैव गुड डायरेक्टर्स, गुड एक्टर्स, एवरीथिंग, सबको एम्प्लॉयमेंट मिलेगा तो एवरीबडी विल यू नो कम. सो आई विश कैसा हो और हम लोग की कोशिश जो है वो कामयाब हो. थैंक यू सो मच एंड ऑल द बेस्ट.